सब गलत होता रहता है। नहीं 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 नहीं, बस करो। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पायलट इवनिंग। दिस इज पायलट। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे, अपना और अपने ख्वाबों का ख्याल रख रहे होंगे। तो आज डेट है आई थिंक 12 यस। और ठंड बढ़ चुकी है, जैसे कि आपको मेरी चीख से समझ में आई रहा अगेन सॉरी। ठंड बढ़ चुकी है, जैसा कि आपको मेरी चीख से समझ आ ही रहा होगा। तो टाइम हो चुका है 7:30। करते हैं आज का दिन शुरू। कॉलेज जाना है आज तो, और थोड़ा बहुत मार्केट भी जाना है। लेट्स सी क्या आता है आज के दिन में। सी यू। बाकी कुछ मेरी ज़िंदगी ले ना ले, पर मैथ्स मेरी ज़िंदगी ज़रूर लेगा। देख रहे हो, मैथ्स के नाम पे मेरी तो जुबान भी लड़खड़ाने लगती है। एनीवेज यार, सॉल्व करना है। चलो कर सकते हैं हम, मतलब मैं, तुम नहीं। मजाक कर रही हूँ गाइस, तुम भी कर सकते हो। हाँ, ये सब पहले करूँगी मैं। पढ़ना वढ़ना थोड़ी, मेरे को टाइम पास करना तो जरूरी है। सब गलत होता रहता है। गुजरात लोग काट दी क्या? अभी डब्बू आ रहा था सिंटू को, हड्डियाँ फूट गया तो बताया हो जाती। कह रही है इतना कुछ भी नहीं बता रही थी। कुछ नहीं मिल तो रहा, क्लासेस देख रही हूँ। रहा है कि बाबा भैया भी आ रहा है। घी तो कढ़ाई में डालेंगे तेल। अब होने देंगे इसको थोड़ा गरम, थोड़ा नॉट थोड़ा। जीरा और मेथी जल गया वैसे दोनों, जीरा और मेथी एसएमआर होने की जगह जल गया। अभी जो प्याज डाली थी हमने, वो आधी थी, आधी प्याज में डालना भूल गई। आधी डालते हैं, आई मीन एक पूरी सेकंड वाली प्याज। आ गई, चालू है। डाले हमने गोभी और आलू, और इसको करेंगे थोड़ा मिक्स। जैसे एक प्रो टिप दूँ, गोभी को पहले बॉईल कर लिया करो, तब आलू जब पक जाए उसके बाद गोभी डाला करो, वरना गोभी आलू साथ में पकते नहीं। आलू को पकने नहीं देती गोभी, पता है। डालेंगे हल्दी को पकाया, फिर डाला उसमें धनिया पाउडर, फिर डाला स्पेशल राजेश मसाला, फिर डाला एवरेस्ट का किचन किंग जो कि है चिकन मसाला एक्चुअली, फिर डाला मीट मसाला। एवरेस्ट को मुझे अपना ब्रांड एम्बेसडर बना देना चाहिए वैसे तो। डाला पानी ताकि मसाले जरे नहीं। फिर डाला 2 टमेटोज, दे आर नॉट 2 टमेटोज, दे आर 3 टमाटर। हिंदी इंग्लिश का गड़बड़ मत करो। उसके बाद डाला नमक ताकि मसाले गल जाएँ। सब्जी को हमने ढक दिया, फिर उसके बाद हमने लगाया आटा, टाइम का यूटिलाइजेशन करते हुए। आटा लगाने के बाद हमने अपनी सब्जी खोल के देखी जो कि जल चुकी थी नीचे से। फिर मैंने डाला पानी ताकि वो नीचे का छोड़ दे और सब्जी थोड़ी ठीक लगने लगे। उसके बाद फिर मैंने बनाई रोटियां। हमारे यहाँ पहली रोटी गाय को जाती है। पहली रोटी बन गई थी, उसके बाद फिर मैं दूसरी रोटी बनाने की तैयारी कर रही थी, तब तक बुआ आ गई। फिर मैं और बुआ यहाँ पे बकवास करने लगे थे। इतना लेट हो चुका है क्या बताओ, 12 बजे क्लास में, घर पे 12:10 हो चुके हैं। कॉफी टोस्ट टोस्ट और सब्जी और रोटी। स्वाद बना के खाना चाहिए। जान जाए पर कंटेंट ना जाए। इतनी सही सब्जी बनी है, बहुत बढ़िया लग रही है खाने पर। बस टाइम नहीं एंजॉय करने का उसको। सुविधा दे रखा चाहिए। कौन सी सुविधा है? वहाँ से ना आके यहाँ डायरेक्ट गाड़ी लेके चले आओ ना। नहीं तो
जरा जोर से चलो। हमारी लाइफ में तुम कह रही हो डिलीट हो गए। बस करो। भगाते हैं कॉलेज वाले यार। अभी इस पे सिग्नेचर करवाना है, सब्जेक्ट चेंज करवाने के लिए इतना नाटक हो रहा है, और जिनसे करवाना है वो गायब रहते हैं पूरे दिन, मिलते ही नहीं है। पता नहीं क्या करूँ मैं, तो समझ नहीं आता मुझे। अभी आई हूँ, ये मेरे से कॉफी बनवा रही है। ये बिलज मार रही है मुझे। दूध गर्म हो गया है। सत्या मारने कर मारी था। कुत्ते मारूंगी तेरे को। नहीं ना नूर ना ना गीला था। नहीं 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 नहीं। दूध उबल गया। ये है मुन्नी, हूँ मैं, और हमारी आया मजा। और हमारी लड़ाई हो रही है, पारी हो रही है। आगे पीले रानी हुआ। देख लो क्या क्या गाती रहती है। ढेर मत बोलू। 2 तुम्हारे कॉफी से ऐसे पड़े घर में, देखो कितने सारे हम लोग के तो कॉफी के एकदम नशेड़ी हो चुके हैं। मैं और मेरी बहन दिन में 3 बारी कॉफी पी रहे हैं हम लोग। कैफे। यस, कैफीन। अंग्रेजी की मैडम हमारी। अभी वीडियो बंद हो जाए ना तो पता नहीं क्या क्या बोलती रहती है, अनपढ़ जैसे बात करती है एकदम। शक्कर का डब्बा जो कि हमसे खुलता है, ऐसा नहीं कि नहीं खुलता है जी। आउच। इसके जैसे गऊ लोग नहीं जानते कि स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं। तू गऊ। इसको बस मुंह जब भग जाए ऐसे 1 चम्मच चीनी डालेंगे दोनों में। आधा चम्मच चीनी दोनों में। नहीं, आधे बहुत है, थोड़ा बहुत है। अरे यार तो तो नहीं आती है। एक्सेस शुगर वाली मुझे नहीं पसंद आती है, समझ में आया? शुगर वाली नहीं है वो। और डालेंगे इसमें गरम दूध। गाइस, हम लोग अमूल दूध नहीं पीते हैं, हमारे यहाँ इम्पोर्टेड गैया का दूध आता है। हमारे यहाँ ताजा भैंस का दूध आता है, वो भैंस कोई और नहीं सोती है। वेरी फनी। ये बन गई कॉफी, अब बस इसको मिला देना है। झपड़िया दूंगी पकड़ के, समझ आया? ये हो गई कॉफी रेडी। ये है मुंटुन की कॉफी और ये है मेरी कॉफी। मुंटुन की कॉफी में थोड़ी नींद की दवाई भी मिला दी है मैंने। मरेगी तो नहीं, मरेगी वो चूहे की दवाई से। चूहे की दवाई मिला देंगे तो पक्का मर जाएगी, वो चूही है क्योंकि। बदरिया वाली दवाई भी मिलाएंगे तो भी मर जाएगी, क्योंकि मुन्नी बदरिया भी तो है। हेलो जी, बन गई। चूरा है, पानी है ब्रो, पानी नहीं है। चाट ले। गरम है यार, नहीं जल जाएगा। दे पकड़। बोंजोर। बोंजोर मैडम। छोटा दिला। अच्छा, तेरे को कितना बड़ा बड़ा चाहिए रे? तेरे खाने की तो बस नीड्स है ना, और क्या चाहिए तेरे को? ज्यादा पैसा नहीं देती है। 10-50। एक दिन आ रहे थे तो बोल रही थी कुछ हम लेना है, तो 5-5 का वॉफल लेके आई, माल के स्टारा और 10-10 का चिप्स लेके। अब तो मेरे पास पैसे देते मैं उसी का ना लाऊंगी। ये कह रही कि मैं उतने का लाती हूँ। चुप कर जा, समझ गई? कॉफी पीने दो चुपचाप से, थक गए हैं बहुत। 150 का वॉफल नहीं खिला सकती है। कुत्ती नहीं तो कितनी गरीब है। बकवास ना कर, समझ गई? मेरे पास पैसा आएगा तो तेरे को खिला दिया। अच्छा, बहुत महंगा मिलता है किंडर जॉय रे। 30 रुपए का पतली वाला आता है, एक साइड का 30। कॉफी मत गिरा है, क्या मतलब? इतना सारा 30 का आता है। कल ही खाया हमने। एक बॉल भी नहीं था उसमें, मुरमुरा। व्हाइट और डार्क चॉकलेट। गवारो मुरमुरा है रे, और ना तेरी नाक बह गई है। नहीं है। और ना उसमें ना मुरमुरा जैसी क्रिस्पी। तो मुरमुरा थोड़ी है, वो क्रिस्पी तो है वो। चम्मच भी नहीं दिए थे, दुकान से पेस्ट्री वाला चम्मच लेके खा। बस कर।
चुप कर। I was not going, पता? कहाँ? लुंडा हाँ, जबरदस्ती लेके गए। जबरदस्ती लेके गए हैं मेरे को। झूठा खिला दे, मैं कहाँ से खिला दूँ? कहीं से भी खिला। वापस तक भी नहीं खिला रही, महीने भर से रो रहे हैं। भाई यार वॉफल खाने के लिए अपन को उधर जाना पड़ेगा, उधर जाना नहीं हो पाता है। अरे देख लो 18 साल की लड़की नेल्स तक नहीं फाइल कर पाती है अपने, ये सब करके देना पड़ता है देवी जी को। हमारी देवी जी उठाया हुआ बच्चा है, पर देवी जी को सब काम कराया मिलता है। समझ रहे हैं आप लोग? अगर देवी जी की शक्ल देखेंगे ना आप तभी बोलेंगे देवी जी पूरा मुल्तानी मिट्टी लगा कर बैठ गई है। मेरा मन क्या हो रहा है। अभी तो बाबू बन जाएंगे तो फिर वॉफल भी खाने मिलेगा। ए ढंग से काम करो, दुख रहा है। एक दूंगी बड़ी आई, पैसा मिलता है क्या मेरे को इसको करने का?